तेरे जाने के बाद तेरी यादों को कुछ इस तरह से संभाला है मैंने कि खुद को संभाल लेते तो यूँ बिखर के बर्बाद ना होते। उस वक्त तो थोड़े से मायूस हो जाने पे बहुत सारे सवाल किए जाते थे। आज मैं जिंदगी भर के लिए खामोश हो गया हूँ, आकर थोड़ी सी सही खैरियत तो पूछ लो। एक बार फिर से मिलना है तुझसे, फिर कभी ना मिलने के लिए बहुत सारे सवाल करने हैं, बहुत सारी बातें करनी हैं, तो फुर्सत निकाल के कभी मिलने आना। और बहुत सारा सामान भी रखा है मेरे पास तुम्हारा, वो भी आकर ले जाना। और अगर ना लेके जा सको वो पुराना सामान नए लोगों की वजह से, तो आकर देखकर चली जाना। सावन की कुछ बूंदें तो नहीं रखी है, लेकिन वो टॉवल ज़रूर रखा है। उस दिन उस बारिश के अंदर तुम भीग गई थी, तुमने अपनी गीली जुल्फे जिस टॉवल से पोंछी थी वो आज वैसा का वैसा रखा है। आकर लेकर चली जाना, और ना ले जा सको तो देख जाना। उस कमरे की उस दीवारों पे मैंने तेरा नाम लिखा है, तेरी शरारतें, तेरी नादानी, तेरी हरकतें, गुजरे हुए पलों की यादें और बहुत सारी बेवफाई लिखी है। मैं लिखता रहता था तेरे जाने के बाद, और ताला लगा के बंद कर दिया है। जब तुम आओगी और वो दरवाज़ा मैं खोलूँगा तो शायद हो सकता है नाम धुंधले हो गए हों, लेकिन तुम्हें कुछ ना कुछ याद ज़रूर आएगा। और शायद वो तुम्हारी यादें जो मैंने उन दीवारों पर लिखी है, मुझे भी इजाजत मिल सके उन्हें देखने की। तस्वीरें तुम्हारी कैद कर रखी है मैंने फ्रेम्स के अंदर, हाँ थोड़े बदल गए हैं बिल्कुल तुम्हारी तरह। वो डायरी याद है तुम्हें जिसमें तुमने मेरी ही बातें लिखी हुई थी शायरी के तौर पे कुछ? वो डायरी मुझसे कहीं खो गई है, खो गई है या पता नहीं मुझसे रूट कर मेरी खुशियों की तरह अंधेरे में जाकर कहीं सो गई है पता। उस डायरी को मैं कभी नहीं पढ़ पाया। खैर छोड़ो उसको, तो जब तुम आओगी मिलके ढूंढेंगे, अच्छी लगे तो ले जाना, नहीं तो छोड़ जाना। ओ वैसे भी तुम्हें तो आदत है ना छोड़कर जाने की। सुना है बालों को बांधने लगी हो तुम, एक गुजारिश है, जब आओ तो जुल्फों को खोल के आना, बालों को बांध के मत आना, वरना मुझे ऐसा लगेगा कि परिंदा आसमान में तो उड़ रहा है लेकिन पिंजरे में कैद होके। बंदिशों को तोड़ के आना, एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जुल्फों को खोल के आना। ढेर सारी बातें करेंगे, कुछ बातें तुम मुझे बताना और कुछ तुम्हारे कसम वादे मैं तुम्हें याद दिलाऊंगा कि कैसे तुमने वादे किए थे कभी ना छोड़ने के। मुझे नहीं पता तुम करीब से कैसी दिखती हो, लेकिन मेरे लिए तो तुम बदल तो बहुत पहले ही गई थी। अब तुम्हारे होठों को कम और आंखों को देखने का दिल ज़्यादा करेगा। अब तुम्हारी खुली हुई जुल्फों में मेरे हाथ की उंगलियों को उलझाने का हक तो नहीं है मेरा, लेकिन उन यादों को याद करने का दिल ज़रूर करेगा। रकीब का जिक्र नहीं होगा, मैं पहले कह देता हूं कि रकीब का जिक्र कभी नहीं होगा। खुद को बर्बाद करने का हुनर मेरा सिर्फ अपना था, अपना था। इस बेगानी दुनिया में सिर्फ तू मेरा अपना था, और बर्बाद तूने किया है तो किसी गैर को जिम्मेदार क्यों ठहराया जाए। एक बात बताओ मुझे, क्या तुम सब कुछ भुलाकर मुझे छोड़ के चली गई थी, या फिर सब कुछ याद रख के वहां जाके तुमने मुझे भुलाया है? जब आओ तुम मुझसे मिलने तो वो बनकर आना जो तुम हो, वो बनकर मत आना जो तुम नहीं हो, वही बनकर आना। एक बेवकूफ, पागल, नादान, हर वक्त जिसके होठों पर शिकायतें रहती थी और धोखा देने वाली।